19 दिन तक उसकी लाश एक फ्रीजर में गल रही थी। जब बदबू आसपास फैली तो आसपास के लोगों में देखा और उसके मकान मालिक को बुलाया और मकान मालिक ने पुलिस को फ़ोन किया तो उस शव का मिला महालक्ष्मी की लाश मिली। उसके छोटे छोटे टुकड़े कर कर उसे फ्रीजर में रख दिया गया था। तो जब पुलिस इस पूरे केस को राउंडिंग कर रही थी, उस आदमी ने उसे मारा था। उस निरंजन दास की भी एक पेड़ से लटक के उसने अपनी आत्महत्या कर दी। और वो